अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त तैमूर बलोच और यहाँ मैं आप लोगों के साथ मौजूद हूं एक न्यू वीडियो में। और फ्रेंड्स बेसिकली इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जो 1 to 5 बाइक के क्लच से जो उस गूंज की आवाज़ आती है, जो कि जैसे ही आप क्लच छोड़ते हैं और बाइक आगे मूव करता है और जो क्लच वाली साइड से इसकी गूंज की आवाज़ आती है, ये क्यों आती है, किस वजह से आती है, आज हमने इस वीडियो में कंप्लीट इस चीज़ को डिस्कस करना है। यहाँ पर ये आप लोग देख सकते हैं कि ये 2021 मॉडल जो है ये बाइक है और इस बाइक में जो है ये गूंज आ चुकी है। ये नया बाइक है लेकिन इसके बावजूद जो है इस बाइक के अंदर गूंज आ चुकी है। ये क्यों आती है, इसकी क्या वजूहत होती हैं, तो वो मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना भी मत भूलिएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि क्लच साइड मैंने ओपन की हुई है। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि इसके इंजन की जो कंडीशन है वो बिल्कुल न्यू है, हर एक चीज़ जो है वो ज़बरदस्त है। लेकिन उसके बावजूद इसका जो क्लच साइड है उसके अंदर से जो है वो शोर आ रहा है। ये शोर क्यों आता है, उसकी क्या वजूहत हैं? तो ये है कि आपकी जो क्लच की जो बड़ी वाली यहाँ पर गिरारी होती है, जैसे कि मैं आपको दिखा दूँ, वो कनेक्टेड होती है इस छोटी गिरारी के साथ, इस तरीके से इंसर्ट हुई होती है। यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हैं। तो वो जो बड़ी वाली गिरारी है वो इस गिरारी को मूव करती है और ये जो गिरारी है ये इंजन को रोटेट करती रहती है। तो जो मेन मसला यहाँ पर हमारे पास आता है वो ये आता है कि कुछ टाइम क्लच के चलने के बाद हाफ क्लचिंग होती है या वैसे भी नॉर्मली कुछ टाइम चलने के बाद ये ऐसा होता है कि आपकी ये जो गिरारी है छोटी वाली, इस गिरारी की ये जो जगह है, ये सरफेस जो है ये ख़राब हो जाती है, जिसकी वजह से आपका बाइक जो है वो गूंज करना शुरू कर देता है। तो अगर आपके बाइक में ये गूंज आनी स्टार्ट हो जाए तो आपको उस कंडीशन में क्या करना है। तो यहाँ पर जैसे कि ये आप लोग देख सकते हैं कि ये इसका जो क्लच बॉक्स का मेन वाला जो हॉल है ये वो मेन है, इसकी जो बड़ी गिरारी है वो ये वाली है। तो अब आपने क्या काम करना है, अगर आपके बाइक में जो गूंज है वो आनी स्टार्ट हो जाती है तो आपने इस गिरारी को बिल्कुल नहीं छेड़ना। ये जो आपका हॉल है, अगर इसकी जो ड्रम यहाँ पर जो अंदर बुशेज़ होते हैं और इसमें आपने इसको पकड़ के यूँ चेक करना है गिरारी को और इसको कि अगर इसके अंदर प्ले ना हो। अगर इसके अंदर प्ले नहीं है तो फिर तो बिल्कुल ठीक है, अगर इसके अंदर प्ले है तो आपको ड्रम बुशेज़ जो है वो चेंज करने पड़ेंगे। लेकिन अगर ड्रम बुशेज़ आपके ठीक हैं बिल्कुल, तो फिर आपने क्या काम करना है कि आपने सिंपली ये जो स्मॉल वाली गिरारी है ये आपने गिरारी चेंज कर देनी है। आप ये गिरारी जो है ये ISH की भी यूज़ कर सकते हैं और एटलस होंडा की भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप जो है वो ISH की जो है वो ये गिरारी यूज़ करें। उसकी रीज़न ये है कि ये जो गिरारी होती है जेन्युइन, उसका ये जो टिथ का साइज़ होता है, ये जो साइज़ है ये स्मॉल होता है, लेकिन जो ISH की होती है वो थोड़ी सी इससे वाइड होती है, थोड़ी इससे बोल्ड होती है ज़्यादा। तो उसके थोड़े से मोटे होने की वजह से जो है वो अच्छे से इसके अंदर फिट आ जाती है और इसकी जो गूंज है उसको अच्छे तरीके से रिमूव करती है। अगर आप जेन्युइन भी लेके डालेंगे तो वो भी आपको गूंज को रिमूव करेगी, लेकिन ये जो है ये ISH की गिरारी जो है ये लॉन्ग टाइम चलेगी और आपको उसकी जो है वो अच्छी आउटपुट मिलेगी। तो फ्रेंड्स अगर आपके बाइक में इस तरीके से गूंज आती है तो आपको इस गिरारी को चेंज करने की या आपको क्लच बॉक्स चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी मैकेनिक्स ऐसा करते हैं कि क्लच बॉक्स जो है वो कंप्लीट चेंज कर देते हैं, तो ऐसा करने की कोई आपको ज़रूरत नहीं है। ये गिरारी आपको 300 350 के करीब जो है ये गिरारी आपको मिल जाती है। सिंपली आप ये गिरारी चेंज करें, आपको जो इंजन का मसला है वो हल हो जाएगा। आपको ये 4500 8000 लगाने की ज़रूरत नहीं है, इस बॉक्स को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये तो फ्रेंड्स यहीं तक थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पर अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।